हाय फ्रेंड्स, व्हाट्सअप में भी आप लोग को एक्वेरियम की जो एयर पंप है उसमें से अगर कोई भी साउंड निकल रहा है या कोई भी वाइब्रेशन हो रहा है या एयर पंप से कोई भी बबल नहीं निकल रहा है तो उसे कैसे ठीक किया जा सकता है फुल डिटेल दिखाऊंगा इस वीडियो में। और अगर आप अपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को दबा दीजिए। और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये जो एयर पंप है ये एयर पंप मूविंग होते रहता है, मतलब वन प्लेस से अनदर प्लेस मूविंग होते रहता है। आप लोग देख सकते हैं इसका जो फ्लोर है, मतलब ये जो यहाँ से जो बबल निकलता है उसको आप लोग स्लो और फास्ट कर सकते हो, पर इसका जो मूविंग है स्लो और फास्ट करने से भी कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, ये मूविंग होते रहता है। एयर पंप की जो मूविंग है उसे रोकने के लिए आप लोग को टॉवल या हैंकरशिप या कोई भी कपड़ा आपको लेना है और एयर पंप के नीचे अच्छी तरह से आपको रख देना है। उसके बाद जो एयर पंप का मूविंग होते रहता है वो स्टॉप हो जाएगा, मतलब एयर पंप मूविंग नहीं करेगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये जो एयर पंप मूविंग कर रहा था अब ये मूविंग नहीं कर रहा है। ये जो एयर पंप की बबल्स है उसे अब अगर आप लोग ज़्यादा या कम भी करो तब भी ये मूविंग नहीं करेगा। अगर आपकी एयर पंप से बबल नहीं निकल रहा है तो एयर पंप की जो भीतर में सिस्टम होता है वो सिस्टम ख़राब हो गया है, उसे ठीक करना होगा। ठीक करने के लिए आपको जो एयर पंप है उसे खोलना होगा।
अच्छी तरह से खोलने के बाद आप लोग देख सकते हैं ब्लैक कलर का एक रबर मिलेगा। वो रबर अच्छी तरह से आपको देखना है कहीं पे भी ये रबर टूटा है या नहीं। अगर नहीं टूटा है तो कोई बात नहीं, अगर टूटा है तो उसे अच्छी तरह से कोई भी अच्छा गम लेके उसे फिक्स कर देना है। उसके बाद आपका जो एयर बबल्स नहीं निकल रहा था वो निकलना शुरू हो जाएगा। अगर इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो दूसरा पार्ट में प्रॉब्लम हो सकता है, मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे 2 ब्लैक कलर का रबर है, उसे आप लोग को निकल के अच्छी तरह से साफ करके फिर से लगा देना है। तब आपका जो बबल नहीं निकल रहा था एयर पंप से बबल निकलना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 2 होल से, मतलब 2 होल है। एक होल से हवा अंदर आता है और एक होल से हवा बाहर जाता है। मतलब यहाँ से हवा जाता है और यहाँ से हवा निकलता है, और निकलने की वजह से यहाँ से जो एयर पंप होता है उसका जो पाइप होता है वहाँ से बबल्स क्रिएट होता है एक्वेरियम टैंक में।
एयर पंप की जो साउंड होता है उसे सॉल्व नहीं किया जा सकता है, मतलब उसे ठीक नहीं किया जा सकता है। इसके लिए आप लोग को एयर पंप जब भी आप लोग खरीदे अच्छी तरह से एयर पंप को देख लीजिएगा। सभी एयर पंप साउंड नहीं करता है, कोई कोई एयर पंप ही साउंड करता है। इसके लिए आप लोग को अच्छी तरह से पहले खरीदने के पहले आप लोग को अच्छी तरह से उसे चेक कर लेना है कौन सी एयर पंप आपको लेना है। अगर आपको साउंड से प्रॉब्लम है तो अच्छी तरह से देख लीजिएगा, जिसमें साउंड नहीं है वही खरीदिए। अगर आप लोग को साउंड से प्रॉब्लम नहीं है तो कोई भी आप लोग एयर पंप खरीद सकता है। इसके लिए आप लोग को पहले अच्छी तरह से देख लेना है।